इनलीगल कफ सिरप की 116 बोतल्स के साथ 2 लोग गिरफ्तार हुए। नशे के खिलाफ कार्रवाई करते हुए शिवाजी नगर पुलिस ने इनलीगल कफ सिरप की तस्करी करने वालों पर कार्रवाई करते हुए 16,000 कफ सिरप की बोतल बरामद की और 2 आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिनके नाम है अब्दुल करीम हकीम शाह, उम्र 27 साल, जो कि टिटवाला का रहने वाला है, जिसके पास से 2 बॉक्सेस टोटल 200 कॉटलाइन कफ सिरप की बोतल मिली है। दूसरा मुजीबुल रहमान अब्दुल अजीज खान, जिसकी उम्र 30 साल बताई जा रही है, जो कि साकिनगर कुर्ला का रहवासी है। इसके पास से 14 बॉक्सेस 1400 कॉटलाइन बोतल सीज की गई है। पुलिस ने बताया है कि 1600 कॉटलाइन बोतल्स, मोबाइल, मोटरसाइकिल, कैश टोटल 9,36,100 रुपये का सामान जब्त किया गया है। शिवाजी नगर पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज किया गया अंडर सेक्शन 8 सबसेक्शन C 22 NDPS एक्ट के तहत।